हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। मैं डॉक्टर रितु जैन, मैं एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूँ और आज का टॉपिक है होम्योपैथिक मेडिसिन इपिकोहाना। इपिकोहाना जिसको कि इपिकॉक भी बोला जाता है। तो आज इसी मेडिसिन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ। आई होप आपको बहुत अच्छा लगेगा। और क्योंकि इसके जो सिम्टम्स मैं आपको बताने वाली हूँ, जिन सिम्टम्स आपके मैच करते हैं तो वहाँ पर देंगे तो बहुत ही जल्दी रिजल्ट देती है इपिकोहाना। और मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। एक्यूट मेडिसिन है तो एक्यूट कंडीशंस में बहुत ही जल्दी रिजल्ट देखे जाते हैं इपिकोहाना मेडिसिन के। तो चलिए जानते हैं इपिकोहाना के बारे में। तो इपिकॉक मेडिसिन जो होती है आपकी बॉडी में एक्शन अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इसका एक्शन देखा जाता है आपकी बॉडी के न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व पे। मतलब कि न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व का जहाँ जहाँ आपके सब नर्व सप्लाई होती है वहाँ अगर कोई डिस्टर्बेंस हो रहा होता है तो वहाँ पर जो भी डिस्टर्बेंस हो रहे होते हैं, जो भी सिम्टम्स मिल रहे होते हैं, इपिकोहाना देने से आपको बहुत ही जल्दी और अच्छा आराम लगेगा। तो इपिकोहाना जैसे कि नाम से पता चलता है न्यूमो गैस्ट्रिक नर्व, मतलब कि न्यूमो गैस्ट्रिक मतलब आपके गैस्ट्रिक सिम्टम्स प्लस न्यूमो मतलब कि लंग सिम्टम्स, रेस्पिरेटरी सिम्टम्स में बहुत ही इफेक्टिव होती है। तो मैं इन दो पे ही आज पूरी मेडिसिन डिस्क्राइब करने वाली हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा मैं यूज़ करती हूँ इन्हीं दो सिम्टम्स के बेस पे। तो सबसे पहले मैं बात करूँगी रेस्पिरेटरी सिम्टम्स पे। तो रेस्पिरेटरी सिम्टम्स जो होते हैं यहाँ पर बहुत ही अच्छे एक्शन होता है क्योंकि यहाँ पर न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व के डिस्टरबेंस होने की वजह से यहाँ पर लंग्स में स्पाज्मोडिक टाइप के जो है एक्शन देखे जाते हैं। मतलब कि अगर आपको खांसी हो रही है, अगर आपको निमोनिया हुआ है, अगर आपको अस्थमा हुआ है, वहाँ पर सफोकेटिंग फीलिंग आ रही है, डिस्निया हो रहा है क्योंकि वहाँ का जो आपका जो है स्पेशली ब्रोंकाइटिस वगैरह भी होता है तो ब्रोंकियल वहाँ म्यूकोजल मेम्ब्रेन में जो है स्पाज्म आ रहा है, मतलब स्पाज्मोडिक एक्शन देखा जाता है। तो स्पाज्म होने की वजह से वहाँ पर कफिंग होती है, कंटिन्यूस कफिंग होती है, इतना ज़्यादा कफिंग होती है कि उल्टी मतलब नौशिया जैसा भी होने लग जाता है, वॉमिटिंग जैसा भी लगने लग जाता है। इस टाइप की अगर आपको कफिंग हो रही है और स्पेशली यहाँ पर अगर वहाँ पर आपको चाहे विजिंग टाइप हो, रैटलिंग साउंड्स आ रहे हो एंड या फिर आपको बहुत ज़्यादा सफोकेटिंग कफ हो और अस्थमा भी अगर आपको आ रहा है, सफोकेटिंग के साथ में डिस्निया हो रहा है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, फास्ट ब्रीथिंग होने लग जा रही है या फिर बहुत ज़्यादा रेस्टलेस फील कर रहे हैं, आपकी जो है ब्रीथ्स बहुत ही स्लो हो जाती है कई बार, तो वहाँ पर भी बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखे जाते हैं एपिकोहाना मेडिसिन के। तो अगर आपको खांसी चल रही है, एक्यूट कंडीशन है, बहुत ज़्यादा बच्चे छोटे इन्फेंट्स भी हैं, अगर इतनी ज़्यादा कफिंग चल रही है कि वो कंटिन्यूस खांस रहे हैं, बार बार स्पाज्म हो रहा है, उनके जैसे चोकिंग हो जा रही है, अगर गले में स्पाज्म पड़ जा रहे हैं तो कंटिन्यूसली कफिंग हो जा रही है, तो वहाँ पर बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखे जाते हैं एपिकोहाना मेडिसिन के। तो इसी के साथ साथ यहाँ पर अब न्यूमोगैस्ट्रिक मतलब कि गैस्ट्रिक में अगर हम बात करें तो गैस्ट्रिक सिम्टम्स में यहाँ पर नौशिया देखा जाता है, नौशिया एंड वॉमिटिंग। नौशिया वॉमिटिंग मतलब कि वहाँ पर स्पाज्म आ रहे हैं तो आपका नौशिया जैसा फील होता है। किसी भी गैस्ट्रिक इश्यूज की वजह से अगर आपको नौशिया बार बार होता है, इवन मॉर्निंग सिकनेस मतलब प्रेग्नेंट लेडी को भी अगर नौशिया और वॉमिटिंग हो रही है तो वहाँ पर भी बहुत इफेक्टिव मेडिसिन हो जाती है क्योंकि ये सीधे जाके न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व पे एक्शन करती है और वहाँ पर इसको रिलीव करती है। तो आपको जो नौशिया बार बार हो रहा था, स्पाज्म आ रहे थे आपकी इसोफेगस में, तो वहाँ पर ये रिजल्ट्स देती है, बहुत ही अच्छे एक्शन देखे जाते हैं। स्पाज्म्स को रोकती है तो आपको नौशिया से रिलीफ मिल जाता है। साथ ही साथ वॉमिटिंग होती है, लेकिन नौशिया जो होता है नॉट रिलीव बाय वॉमिटिंग। अगर आपको कंटिन्यूसली नौशिया हो रहा है तो वहाँ पर वॉमिटिंग कर लेने से आराम नहीं लगता है, उसके बाद भी कई बार नौशिया होता ही रहता है क्योंकि स्पाज्म होने की वजह से हो रहा है, ना कि किसी फूड पॉइजनिंग की वजह से हो रहा था जिससे वॉमिटिंग होगी और आपको रिलीफ लगना शुरू हो जाए। तो यहाँ पर इस तरह के एक्शन देखे जाते हैं और इसके साथ में आपको जो है वॉमिटिंग जब भी होती है तो वहाँ पर कई बार म्यूकस बहुत ज़्यादा निकलता है, ग्रीनिश म्यूकस कई बार होता है। कई बार आपने बच्चों को देखा होगा, छोटे बच्चों को स्पेशली, जब उनको बहुत ज़्यादा कफिंग होती है और खांसते हैं, विजिंग साउंड हो रही है, रैटलिंग साउंड हो रही है, उनको ऐसा लगता है कि चेस्ट में बहुत ज़्यादा कफ भरा हुआ है और वो नहीं निकल पा रहा है और उसके साथ खांसते खांसते नौशिया हो जाता है और वॉमिटिंग हो जाती है। और वॉमिटिंग होने पे आप बोलते हैं सारा कफ निकल गया देखो, और बच्चा रिलीव करने लग जाता है। तो वहाँ पर कई बार अच्छे रिजल्ट देखे जाते हैं क्योंकि जब वॉमिट करता है तो यहाँ पर म्यूकस निकाल देता है, वो चेस्ट में जितना उसका रहता है तो वो निकल जाने से उसको रिलीफ भी लगता है। इवन अस्थमा के केसेस में देखा जाए तो अस्थमा में भी ब्रीथिंग आपके डिफ़िकल्ट हो जाती है, डिस्निया होने लग जाता है, सांस लेने में तकलीफ, सफोकेशन कंडीशन हो जाती है। और वहाँ पर भी अस्थमा अगर जो स्पेशली ठंड में हो रहा हो, चाहे गर्मी में हो रहा है, किसी डस्ट एलर्जी की वजह से हो, किसी भी
टाइप का हो, वहाँ पर आपको अगर अस्थमा में एक्यूट कंडीशन जब आपकी रहती है, और परमानेंटली क्योर नहीं कर सकता, क्यों? क्योंकि अस्थमा के बाकी और कई सारी मेडिसिन होती हैं, लेकिन जब आपको एक्यूट कंडीशन आती है, मतलब कि अस्थमा जिस समय पे एक्शन आपका प्रॉब्लम कर रहा है, क्रिएट कर रहा है, अचानक से आप कहीं से आए हैं, ठंडी हवा लग गई है या डस्ट बहुत ज़्यादा हो गई है, आपको अस्थमा के सिम्टम्स बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहे हैं, उस टाइम पे अगर एपिकॉक मेडिसिन ले ली जाए तो वो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखे जाते हैं, तुरंत आपको रिलीफ करता है और इसको रिपीटेशंस भी की जा सकती हैं। अब मैं, जैसे कि मैंने बताया कि 2 ही चीज़ों में मेडिसिन को मैं फिनिश कर दूंगी, लेकिन थोड़ा सा स्टमक के सिम्टम्स और बताती हूँ कि पेट दर्द में भी बहुत इफेक्टिव होती है, जहाँ पर स्पाज्मोडिक पेन हो रहा है, मतलब पेट दर्द में भी स्पाज्म आ रहे हैं, साथ में आपके नेवल के अराउंड, मतलब कि अम्लाइकल के अराउंड आपको पेन ज़्यादा हो रहा है, या फिर फीमेल्स में स्पेशली जो अगर नेवल पेन जो है आपका यूट्रस के साइड जाता है, नीचे की तरफ जाता है, और इस तरीके का पेन है, स्पाज्मोडिक पेन है, तो वहाँ पर भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन हो जाती है इपिकोहाना। तो यहाँ पर आपको यही सीखने को मिला है, क्या चीज़ देखनी है आपको सिम्टम्स में, कि आपको स्पेशली न्यूमो गैस्ट्रिक नर्व है, तो न्यूमो गैस्ट्रिक नर्व में आपको एक्शन देखा जाएगा, तो आपको गैस्ट्रिक सिम्टम्स प्लस लंग सिम्टम्स देखे जाएंगे, और हर जगह स्पाज्म देखा जाएगा। तो ये जो है एक्शन स्पेशली एपिकॉक मेडिसिन का था। अब मैं इसकी बात करूंगी डोजेस पे। तो डोजेस जो है स्पेशली डोजेस इसके लिए जनरली मीडियम पोटेंसी बहुत अच्छा वर्क करती है, क्योंकि एक्यूट कंडीशन है और इसको अपन को रिपीटेशंस भी ज़्यादा करने होते हैं एक्यूट कंडीशंस में। तो 30 और 200 पोटेंसी इसको यूज़ किया जा सकता है इन दोनों पोटेंसीज में। और अगर आप ज़्यादा रिपीट करने की ज़रूरत लग रही है, ज़्यादा परेशानी हो रही है, दिन में 4-5 बार भी ले सकते हैं अगर एकदम एक्यूट कंडीशन है, सीवियर कंडीशन है, तो 30 पोटेंसी में 3-4 बार रिपीट कर सकते हैं। अगर सब एक्यूट कंडीशन है जहाँ परेशानी हो रही है, तो वहाँ 200 पोटेंसी में दिन में 2 टाइम्स यूज़ किया जा सकता है एपिकॉक मेडिसिन को। और कंपेयर की बात करें तो ये बहुत सारी मेडिसिन के साथ कंपेयर की जाती है, जैसे कि ब्रायोनिया मेडिसिन अगर खांसी हो रही है, तो खांसी ड्राई कफ के साथ में है, उस टाइप का है, या आपको विद बलगम्स, रैटलिंग साउंड्स, चेस्ट में कफ बलगम फंसा हुआ होना, अगर ऐसे सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, ड्राइनेस नहीं हो रही है, तो वहाँ पर एपिकॉक हो जाती है। लेकिन अगर वहाँ पर ड्राइनेस के साथ में सारी चीज़ें हैं और उसकी मॉडलिटी मैच कर रही होती है, तो ब्रायोनिया मेडिसिन दी जाती है। तो ये था एपिकॉक मेडिसिन का शॉर्ट में इंट्रोडक्शन, एक एक्सप्लेनेशन। तो आई थिंक आपको अच्छा लगा होगा और आप यूज़ कर सकते हैं आगे से एपिकॉक मेडिसिन को। और अगर आपको जो भी इसके आगे की जानकारी चाहते हैं और कुछ सिम्टम्स जानना चाहते हैं, तो आप मुझसे ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। ऑनलाइन कंसल्टेंसीज के लिए आपको अपॉइंटमेंट बुक करना होता है, और अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आपको मेरे पेशेंट केयर नंबर जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो उसके थ्रू आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। और आज का वीडियो कैसा लगा, लाइक करके, शेयर करके, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।